हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज श्री सौर्य इलेक्ट्रिकल पर एक मधानी आई है। इसके अंदर समस्या देखने को मिली। इसके जो वायर होते हैं वो दो वायर टूटे हुए थे और हमने इन दोनों वायरों को रिपेयर करके इसको रिपेयर किया। फिर इसको ऑडियर चेक किया। फिर हमने इसको कंप्लीट फिटिंग करके इसका टेस्ट किया। एकदम रनिंग पोजीशन में, एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज क्लॉक।